एक दिन जंगल में एक छोटी गिलहरी पेड़ पर चढ़ रही थी। नीचे एक चूहा भागते भागते गिर पड़ा। गिलहरी ने पूछा, क्या हुआ दोस्त? चूहा बोला, मैं खाना ढूंढ रहा था, पैर फिसल गया। गिलहरी हंसकर बोली, चलो मैं मदद करती हूँ। दोनों साथ मिलकर फल ढूंढने लगे। थोड़ी देर बाद उन्हें एक बड़ा मीठा फल मिला। गिलहरी ने कहा, दोस्ती में बांटना जरूरी है। चूहे ने खुश होकर कहा, आज से हम सबसे अच्छे दोस्त। और दोनों खुशी खुशी जंगल में खेलने लगे।